अभी 2 साल पहले ही कंप्यूटर खरीदे थे और इतना स्लो चलता है कि इसको ऑन करने का मन ही नहीं करता है। बैगन। सीपीयू का कंडीशन देखते हुए पहले धूल गर्दा को उड़ा देते हैं और का लगल है देखते हैं। डुअल कोर प्रोसेसर, 2 जीबी का रैम, 128 जीबी एसएसडी और 500 जीबी का हार्ड ड्राइव। अब ऐसा कॉन्फ़िगरेशन में तो सिस्टम रो कर ही चलेगा। फास्ट चलाना है तो सिस्टम को अपडेट करना पड़ेगा। उसके लिए Z 310 मदरबोर्ड, i5 का 7वां जनरेशन, न्यू फैन, 8 जीबी DDR4 रैम। बोर्ड में प्रोसेसर लगाकर पेस्ट को लगा देते हैं ताकि दिमाग कूल कूल रहे। फिर फैन और रैम भी लगा देते हैं। सबको टाइट करके विंडो भी इंस्टॉल कर देते हैं। अब कंप्यूटर फटाफट ओपन होने लगा। बाय बाय, टाटा।